Padre de mi Dios, paso por caso de mi para ti. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. As-salatu was-salamu ala rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد إن الله مع الصابرين صدق الله المرئي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المختار الكريم ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وقال الله تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا الشفيع نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ایک نظر آر رسول اور آر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بس بنانے دل پاک کا نظر پیش کریں اللهم صل على سيدنا الشفيع نبينا محمد وعلى آله محمد وعلى وسلم ایک مرتبہ آل رسول کو اصحاب رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ کے بس بنا میں حدیہ درود پاک پیش کرے اللهم صل على سيدنا الشفيع نبينا محمد وعلى آله وسلم واصحابه وذرياته وآل بيته وليامته والآمته مشارك الجنة والدين وبارك وسلم صلاة السلام عليك يا سيدي يا رسول الله عزیزان محترم ابتدائی تقریر میں نے جس آیت کلمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے ان اللہ مع الصابرین کہ بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے ان اللہ مع الصابرین عزیزان محترم واقعہ کربلا کی ابتدا جس بات کو جو میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھا تو الحمدللہ جو ہے آج تیسری نشست اس خانقاہ صوفیہ ابوالعلیہ میں جو ہے منعقد ہے عزیزان محترم یہ پروردگار عالم کا جو ہے انتہائی احسان عظیم ہے کہ اس نے جو ہے آپ کو اور ہم کو یہاں پر جمع فرمایا اس خانقاہ میں کہ واقعہ کربلا کچھ کہا جا سکے اور کچھ سنا جا سکے ورنہ تو کسی کی بیاست نہیں ہے ورنہ تو کسی زبان میں اتنی جرأت نہیں ہے نہ ہی کسی قلمکار کے قلم میں اتنی طاقت تھی کہ جو واقعہ کربلا کی جو مندر کشی کر سکے یا واقعہ کربلا کو جو ہے کما حق کو جو ہے کوئی جو ہے بیان کر سکے یا لکھ سکے یہاں تک کہ کوئی سماعت بھی کر سکے عزیزان محترم کہ میں نے آپ حضرات کو جس مقام پہ چھوڑا تھا وہ یہ کہ جو ہے حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال اس کے بعد جو ہے یزید ملون کے پاس سے ولید مدینہ المنورہ کے گورنر کے پاس یہ حکم نامہ آیا کہ چاروں اشخاص نواز رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام علی مقام علیہ السلام حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ حضرت عبداللہ بن ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ ان چاروں اشخاص سے جو ہے بیعت لینے کی جو ہے تاکید کی گئی ولید نے جس وقت اپنے خاصب کو مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں بھیجا وہ وقت ظہر تھا ہماری اتنی برداشت نہیں ہے کہ جو ہے کچھ لمحے کے لیے جو ہے بتی گل ہو گئی تو ہم جو ہے پسینے میں شرابور ہو گئے میں تو یہ کہتا ہوں کہ کچھ لمحوں کے لیے جو ہے ہمیں وہ مندر دکھایا گیا کہ وہاں جو ہے خیموں میں آگ بھر دی گئی تھی معصوم ننے علی اصغر بھی تھے حضرت علی اکبر بھی تھے چھ ماہ کے حضرت علی اصغر
जो प्यास की शिद्दत से तड़प रहे थे, और कुछ देर हम यहाँ पे वाकया बयान करने बैठे हैं और करंट गया तो हम बर्दाश्त का मादा नहीं रखते। तो मैं आपकी तवज्जो दिलाऊं, मोहतरम वलीद के पास जिस वक्त खासिद पहुंचा, वलीद ने जो है यजीद के हुक्मनामे की तामील करते हुए पहले तो यजीद के ऊपर जो है लानतान की लानत भेजी। अब परेशानी के आलम में होगा तो अपने नायब मरवान को तलब किया, मरवान से मशवरा किया, उसके बाद जो है हजरत जो है हजरत इन बुजुर्गों की तरफ जो है खासिद को जो है रवाना कर दिया कि जा मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये चारों बुजुर्ग हस्तियां होंगी, इनको जो है मेरे पास आने की दावत देकर आओ, मैं इनसे गुफ्तगू करना चाहता हूँ, उनके पास इनको जो है तला इनके पास जाओ, जाके उनको दावत दे दो कि मैं इनसे गुफ्तगू करना चाहता हूँ। जब कासिद पहुंचता है तो उस वक्त मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इमाम आली मुकाम अलैहि सलाम के अलावा जो है हजरत अब्दुल्लाह बिन जुबैर रजी अल्लाह तआला दोनों ही सहाबी जो है मौजूद थे, जबकि जो है हजरत अब्दुर्रहमान बिन अबबकर रजी अल्लाह तआला और हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह तआला जो है तशरीफ ले जा चुके थे। जब कासिद आके आपको जो है पयाम सुनाता है तो इन दोनों अशख़ास में ये गुफ्तगू हुई कि आपकी हजरत अब्दुल्लाह बिन जुबैर रजी अल्लाह तआला पूछते हैं कि आपकी राय क्या है इस बारे में। तो कहा कि मैं तो ये बात समझता हूं कि अमीर शाम का विसाल हो गया, अमीर माविया रजी अल्लाह तआला का जो है विसाल हो गया है, उसी की इत्तला देके यजीद की बात की जो है हमें दावत दी जाएगी। हजरत इब्न जुबैर फरमाते हैं कि मेरे भी नजदीक यही बात है, आप लोगों ने दोनों जो है उस कासिद को रवाना कर दिया, लेकिन मरवान की जबरदस्ती थी कि फौरी तलब कर लिया जाए, फौरी बुलाया जाए। मरवान के मशवरे पे कासिद फौरी फिर वापस आ गया, आके कहने लगा कि आप हजरत को अभी ही बुलाया जा रहा है। तो इमाम आली मुकाम ने जो है जलाल की कैफियत में फरमाया कि तुम चल, हम अभी कुछ ही देर में आते हैं। इमाम आली मुकाम अलैहि सलाम ने अपने घर तशरीफ ले गए, अपने खानदान से 30 नौजवानों का जो एक लश्कर तैयार किया, 30 नौजवानों को जो है मुसल्ला किया, उनको जो है तलवारों से लेस किया, और उसके बाद जो है आपने उन नौजवानों को ताकीद फरमाई कि अब हम दारुल खिलाफत, अब हम जो है दारुल अमारत चलेंगे। वहां जाने के बाद जो है तुम दरवाजे के बाहर ही, गवर्नर के जो है दारुल अमानत के बाहर ही तुम रुक जाना, मैं अंदर चला जाऊंगा, असलाए गुफ्तगु अगर मेरी आवाज ऊंची हो जाए या मुझे बाहर आने में देर हो जाए तो बिना किसी तावेल के, बिना किसी रुकावट के तुम लोग फौरी अंदर आ जाना। इमाम अली मुकाम अलैहि सलाम ने उनको ताकीद फरमा दी, उसके बाद जो है आप दारुल अमानत में अंदर चले गए, सलाम दुआ हुई, उसके बाद में जो है वलीद ने आपको जो है अमीर माविया रजी अल्लाह तआला के विसाल की खबर दी, तो आपने ताजियत पेश की, ताजियत बयान की। उसके बाद में फरमाया कि अब तो वलीद ने कहा कि मुझे बार बार हुक्मनामा आ रहा है कि आपसे बैत हो, तो अब ये इमाम आली मुकाम अली सलाम फरमाते हैं कि मुझ जैसा शख्स बंद कमरे में बैत कर ले, ये सेवा नहीं देता, ये मुनासिब नहीं है कि मुझ जैसा शख्स जो है एक बंद कमरे में जो है बैत कर ले, ये मुनासिब नहीं है। कल हम क्या करेंगे कि जो मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जमा होंगे, तमाम मजमे को जमा किया जाएगा, उसके बाद जो मशवरा किया जाएगा, फिर जो मुनासिब होगा उसके ऊपर अमल किया जाएगा। ये कहते हुए अमीर इमाम आली मुकाम अलैहि सलाम वहां से रवाना हो रहे हैं। जो मरवान था वो फौरी जो है वलीद के पास आके उस पर लान तान करने लगा और वलीद से कहने लगा कि सुन, अगर तू इस वक्त अगर इनको यहाँ से जाने देगा तो कसम खुदा की तो फिर इनके ऊपर गिरफ्त नहीं कर पाएगा, तो इनको रोक नहीं पाएगा, तो इनको पकड़ नहीं पाएगा, मुश्किल हो जाएगा तेरे लिए अगर ये लम्हा तूने अपने हाथ से अगर छोड़ दिया, इनको अगर तूने जाने दे दिया तो तेरे लिए बड़ी मुश्किल ठहर जाएगी, फिर तू यजीद को क्या जवाब देगा। तो अमीर जो है वलीद जो मदीनतुल मुनव्वरा का गवर्नर है वो फौरी जो है मरवान के ऊपर लानत करता है। इधर इमाम अली मुकाम अलैहि सलाम जो है पलटते हैं जलाल की कैफियत में, कहते हैं कि आए कर्जा सुन, कौन है तुम में जो मेरे मुझ तक जो है पहुंच सके या मुझसे इस किस्म की गुफ्तगू कर सके, जानते नहीं हो कि मैं कौन हूं। इमाम आली मुकाम का कर्जदार आवाज में ये इरशाद फरमा रहा, वलीद के पैरों के नीचे जमीन की सकती हुई नजर आई, वलीद थर्रा उठा, वो था तो अहले बैत
उसके दिल में जो है बैत से मोहब्बत तो थी, वो बार बार यजीद के ऊपर लानत तो कर ही रहा था, मरवान के जो है मशवरे के ऊपर उसने तलब तो कर लिया था गुफ्तगु करने के लिए, लेकिन इमाम अली मुकाम अलैहि सलाम की जलाल को देखकर थर्रा उठा और खामोश हो गया। इमाम अली मुकाम अलैहि सलाम वहां से रवाना हो जाते हैं, फौरी वो पलट कर मरवान के ऊपर लानत करता है कि खुदा की तुझ पर लानत हो कि तूने जो इमाम अली मुकाम से ऐसी गुफ्तगु करने की जुरत की, उनके बारे में ये राय कायम करने की तूने जुरत की, अल्लाह की तुझ पर लानत हो ये कहना। इमाम अली मुकाम वहां से रवाना हो चुके थे, वलीद ने जो है दुआएं दी, मरवान ने कहा कि जो है अगर तू इनको गिरफ्तार नहीं करेगा, तू इनसे बैत नहीं लेगा, तो फिर जो है इताब टूटेगा तेरे ऊपर यजीद का, अगर तू इनको गिरफ्तार कर लेता या इनसे बैत ले लेता या इनको कत्ल ही कर देता तो यजीद के जानिब से तुझे सुर्ख ऊंटों के इनाम से सरफराज कर दिया जाता। तो वलीद ये कहता है कि मैं इससे बेहतर समझता हूं कि खुदावंद कुदूस मुझे मौत अता फरमा दे कि मैं नवाज़े रसूल के सामने अपनी तलवार को मियान से जुदा करूं। इतनी जुरत कि जो है वलीद अपनी तलवार को जुदा करे और वो भी इमाम अली मुकाम अलैहि सलाम के खिलाफ, इतनी जुरत मुझ में नहीं है ना, अगर अगर जुरत होती भी तो तब भी मैं यह हरकत ना करता, मैं कल अपने दीन को बर्बाद करना नहीं चाहता, यहां तक कि कल हजर में इमाम अली मुकाम के नाना के सामने जो है मैं जिल्लत और रुसवाई के साथ हाजिर होना चाहता हूं, मैं ये चाहता हूं कि जो नाना की शफकत मुझे मिले, मैं ये चाहता हूं कि नाना के दस्त बबरकता से जाने कौसर मुझे मिले, नाना की शिफात मुझे मिले, नाना के असरात मुझे मिले। मगैरा जो है मरवान बदतुमाए करता है, लानत करता है। इमाम अली मुकाम अलैहिस्सलाम वहां से रवाना हो गए, दो चार दिन गुजर गए, मकन एक के बाद दीगर एक के बाद दीगर, खासे जो यजीद के पास से मदीनतुल मुनव्वरा को आने लगे, बार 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 आना ये इसरार करना कि क्या तुमने बैत ले ली, यजीद का सवाल ये है कि क्या तुमने बैत ले ली, यजीद बार बार पूछता जा रहा है कि क्या तुमने बैत ले ली, बैत तुमने ले ली, बार बार यही सवाल हो रहा है कि क्या तुमने बैत ले ली। अब ये परेशान हो गया, परेशान हो गया ये कि जो है क्या जवाब, रात के अंधेरे में अपने एक जो है हमराज को तलब किया, एक खत इमाम अली मुकाम अलैहि सलाम के नाम पर लिखा, लिखकर वलीद ने जो इमाम अली मुकाम अलैहि सलाम की बारगाह में कसमा में भेज दिया, भेज कर अर्ज करने लगा कि जो आप मुझे माफ फरमाए, मैं तो इस वक्त जो है खिदमत पर हूं, मैं तो जो है इस वक्त जो है गवर्नरी के ऊपर मामूर हूं, मैं आ नहीं सकता, लेकिन मैंने अपना एक खासिद अपना एक हमराज आपकी बारगाह में भेजा है कि इस वक्त हालात आपके खिलाफ हो रहे हैं, कि ए इमाम अली मुकाम इस वक्त हालात आपके खिलाफ हो रहे हैं। इमाम अली मुकाम अलैहि सलाम शब बेदार करते हैं, नाना की बारगाह में हाजिर होते हैं, गिरवेजारी करते हैं, तड़पते हैं, रोते हैं, मेरे आका की बारगाह में जो है इस्तदुआ होते हैं, बारगाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर होकर मजार मुकद्दस से चिमट जाते हैं। एक रात यूं गुजर गई, फिर दूसरी रात आई, फिर इमाम अली मुकाम अलैहि सलाम जो है आका जो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में कसमा में हाजिर हुए, मजार मुकद्दस से चिमट गए और रोने लगे और बार बार ये कहते जाते कि नाना जान अब वो वक्त आ गया है कि लोग मुझे आपके पड़ोस से जुदा करने वाले हैं, अब वो वक्त आ गया है कि लोग अब मुझ पर जुल्म ढाने वाले हैं, बचपन ही से मैंने पहली तकरीर में अपने जो है आपको वाकयात सुना चुका हूँ कि इमाम अली मुकाम अलैहि सलाम की शहादत का जो है चर्चा जो है आपकी विलादत बाद शहादत के साथ ही रहा, यहाँ तक के जिब्राइल अमीन जो है मेरे आका की बारगाह में आकर जहाँ इमाम अली मुकाम अलैहि सलातु तस्लीम की जो है विलादत बाद शहादत की मुबारकबाद दिए, वहीं पे जो है आपकी शहादत की ताजियाने भी पड़े गए, आपके शहादत की खबरें भी दी गई, आपके पर्दा फरमाने की जो है ताजियाने भी जो है उसी वक्त पड़े गए, दुनिया से पर्दा होने पे जो ताजिया जो ताजियत की जाती है जिब्राइल अमीन उसी वक्त जो है ताजियाने करने लगे थे,
अब यहाँ जो इमाम अली मुकाम अलैहि सलाम नाना जान की बारगाह में आए, मदारे मुकद्दस से चिमट गए, दूसरी रात है दूसरी शब है, गिरवेजारी करते और नाना की मदार से चिमट के कहते हैं कि अल्लाह के रसूल नाना जान अब ये वो वक्त आ गया है कि लोग जो है जुल्म करेंगे, मुझ पर जुल्म के पहाड़ टूट जाएंगे, कि अब मुझे इम्तिहान की घड़ियों से गुजरना है, लेकिन आप जो है मेरे हक में ये दुआ करना कि अल्लाह मुझे इस्तकामत अता फरमाए। वक्त ऐसा आजमाइश का है कि नाना के दर जो है नाना का पड़ोस से जुदा हो रहे हैं, उस सिमत जा रहे हैं जिस सिमत अपनी खतलगा है, उस सिमत जा रहे हैं जहां जबकि पता है कि नन्हे अली असगर को तड़पाया जाएगा, नौजवान अली अकबर को तड़पाया जाएगा, नौशाह करबला को तड़पाया जाएगा, आपके बरादरान को तड़पाया जाएगा, खवातीन के सरों से दुपट्टों को खींचा जाएगा, खैमों को आग जम किया जाएगा, उस समीन करबला लोहान कर दिया जाएगा। हर लम्हे की खबर बचपन ही से इमाम आली मुकाम को हुआ करती थी, उसके बावजूद नाना की बारगाह में इमाम आली मुकाम दस्तबात हुआ है कि मेरे पास तसामत में लक्ष्य नहीं था, मेरे पास तसामत में लक्ष्य नहीं था। अल्लाह के हुजूर आए दस्तबात हुआ मामे आले मुकाम हुजूर की बारगाह में मदार मुकद्दस से चिमट कर दुआएं कर रहे हैं। दो शब यूं ही गुजर गए, तीसरी शब आती है, इमाम आले मुकाम अलैहि सलाम के पास फिर कोई कासिद आता है वलीद की जानिब से, ये कहता है कि इमाम वलीद परेशान है, इस बात को लेकर परेशान है कि जो है यजीद के पास से बार बार जो है खतूत दर खतूत आ रहे हैं, खासिद दर खासिद आ रहे हैं, इमाम आप कोई फैसला फरमाए। इमाम अली मुकाम अलैहि सलाम जो है फिर तीसरी रात नाना जान की मदार मुकद्दस पे हाजिर हुए, हाजिर होकर कहने लगे कि नाना जान अब कान मुझे जो है अपने गले से लगाएगा। नाना के मदार पे हाजिर होकर इमाम आले मुकाम अलैहि सलाम के जो अल्फाज थे कि नाना जान अब मेरे तकलीफ पे मुझे धारस कौन बांधेगा, मुझे जो तकलीफें आएगी मेरी पुश्त पे हाथ रखकर मुझे सबर कौन दिलाएगा, नाना जान मैं बचपन में आपकी पुश्त पे चढ़ गया तो मुझे तकलीफ ना होने पाए इसके लिए आपने अपने सज्दे को तवानत दी थी, अब मुझे जो तकलीफें आएगी उस पे मेरा मददगार कौन है नाना जान। नाना की बारगाह में मेरे आका इमाम अली मुकाम मजार को चिमट कर नाना की बारगाह में बार बार ये कहते जाते हैं कि अपने इस मोहब मेरा कौन मौतनी सुगमकार है, कौन है मेरा मौतनी सुगमकार, मेरा दारस बांधने वाला कौन है, अब मुझे दिलासा देने वाला कौन है, मेरी तकलीफों पे मेरी पीठ पे शफकत का हाथ फेरने वाला कौन है। नाना जान अब आपके पड़ोस से मुझे जुदा किया जाएगा, अब मुझे इजाजत दे के मुझे यहां से रवाना होगा। इमाम अली मुकाम अलैहि सलाम इरशाद अर्ज करते हुए नाना जान के पास वहां से बाहर निकलते सीधा जन्नतुल बकरी में तशरीफ लेकर अम्मा जान खातून जन्नत रजी अल्लाह तआला के पास जाके सलाम अर्ज करते हैं कि एक मजलूम बेटे की माँ तेरे दरबार में सलाम हो। इमाम आली मकाम का सलाम अर्ज करना मौरिखदान तहरीर करता है कि मजार मुकद्दस खातून जन्नत से आवाज आई कि फिक्र न कर मजलूम तेरी मां तेरे हक में दस्तबात हुआ है। मजलूम बेटे की मां खातून जन्नत अपने बेटे के हक में दस्तबात हुआ, मां के पास से सलाम का जवाब आता है। इमाम अली मुकाम की जो कैफियत थी उस मंदिर को याद करो अजीजों, मैं अपनी पहली
تقریر سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ یہ کوئی قصہ کہانیاں نہیں ہے, یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ سنی اور چلے گئے, بلکہ اس واقعہ کربلا کو محسوس کرو, دیکھو تو صحیح کہ دین کو بچانے کے لیے, نانا کے دین کو پروان چڑھانے کے لیے بادشاہ حسین نے اپنی آل اولاد کا, اپنی جان کا نذرانہ کیسے پیش کیا ہوگا, کتنے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے گئے, دریائے فرات کے کنارے پانی کا خطرہ میسر نہیں ہے, ظالم دریائے فرات کو گھیرے ہوئے ہیں, سامنے ننے پیاسے ہیں, حضرت سکینہ کی پیاس ہے, الاندار عباس کے ہاتھ میں مشکیزہ ہے, لیکن پیاس نہیں بجھائی جا سکی, پیاس نہیں بجھائی جا سکی. سوچو اس لمحے کو, اس لمحے کو محسوس کرو, دیکھو وہاں سے کربلا کیسا تھا. اپنی زندگیوں میں جب تکلیفیں آتی ہے نا, تو واقعہ کربلا کو یاد کرو, مصیبتیں آتی ہے نا تو امام کی مصیبتوں کو یاد کرو, پیاس کی جب شدت آتی ہے تو حضرت علی اصغر کو یاد کرو, اگر کسی نوشہ کو پردہ ہو گیا تو اس وقت نوشہ کربلا کو یاد کرو, نوجوان اگر کوئی پردہ کر گیا تو اس وقت علی اکبر کو یاد کرو, اگر کوئی حادثہ پیش آ گیا تو اس وقت حضرت بازو کبھی عباس کو یاد کرو, اس ایک ایک لمحے کو یاد کرو جزان ملت جو کربلا کے میدان میں رونما ہوا. کائنات آج تک تھراتی ہے کہ خاندان رسالت کو مٹایا جا رہا تھا, خاندان رسالت کے اوپر ظلم اور ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے. محترم امام علی مقام علیہ السلام اما جان کے پاس سے جو ہے اجازت لے کر اپنے بڑے بھائی حضرت حسن مجتبا کے پاس تشریف لے گئے, وہاں بھی جا کر اپنے بھائی کے دربار میں سلام عرض کی, تو بھائی کی بارگاہ میں سے بھی اللہ کے کرم سے جواب آیا کہ تم پر بھی سلامتی ہو. پھر وہاں سے نکل کر بارگاہ رسالت امام میں تشریف لائے, دو رکعت نفل نماز ادا فرمائی, اس کے بعد پھر نانا جان کی مدار مقدس سے چمٹ کر بہت زیادہ جو ہے گریوے زاری تھی کہ شاید اب پھر آپ کے پاس حاضری کا موقع ملے یا نہ ملے. یہ وہ امام علی مقام ہے جنہوں نے پیدل 25 حج ادا فرمائے تھے, 25 حج آپ نے پیدل کیے تھے مدینہ المنورہ سے مکہ المکرمہ آ کر, لیکن اب یہاں نانا سے جدائی کا خلاف جو تھا, جو کیفیت غیر ہو رہی تھی, نانا کی بارگاہ میں دست و دعا ہو رہے تھے کہ نانا جان اب شاید پھر مجھے وہ موقع نہ ملے کہ آپ کے پاس حاضر ہو جاؤں. روتے روتے نانا کی مزار کو چمٹ کر نہیں سو رہے تھے, تو خواب میں کیا دیکھتے ہیں کہ میرے آقا حضور پاک علیہ السلام کی تسلیم تشریف فرما, آپ کے آبروئے مبارک ایڈروس آپ کے جو ہے پورے جو ہے قدر آلودہ ہے. امام علی مقام دیکھ کر پریشان ہو جاتے ہیں, اللہ کے رسول سے عرض کرتے ہیں کہ نانا جان یہ کیا ہے, آپ کی کیفیت غیر کیوں ہے اور یہ آپ کے چہرے مبارک پر کیا ہے؟ تو نانا جان نے عرض کی, بیٹے یہ اسی جا کی مٹی ہے جہاں تجھے خون میں تڑپایا جائے گا, یہ اسی جگہ کی مٹی ہے جہاں جس مٹی کو جبرائیل نے لایا تھا, یہ اسی جگہ کی مٹی ہے جہاں تیرے لاشے کے اوپر گھوڑے دوڑے جائے. نانا جان اپنے نواسے کو چپٹا لیتے ہیں, گلے سے لگا لیتے ہیں,
कैफियत ऐसी हो जाती है कि फिर आप बेदार हो जाते हैं, उठते हैं, फिर घर आते हैं, अपने खानावाद को जमा करते हैं, अपने खानावाद को जमा करते हैं और वहां से मदीनतुल मुनव्वरा से जो है हिजरत फरमाकर मक्कतुल मुकर्रमा का सफर करते हैं। मेरे आका इमाम अली मुकाम अपने साथ अपने खानावाद को लिए आप वहां से रवाना होकर जो है मक्कतुल मुकर्रमा की सिमत जा रहे हैं, तो रास्ते में एक सहाबी रसूल से मुलाकात हुई, असनाए गुफ्तगू ये बात निकली कि जो है अब मैंने मदीनतुल मुनव्वरा को खानावाद कर अपने वतन अजीज को छोड़कर अपने नाना के पड़ोस को छोड़कर अब बे यारो मददगारी के आलम में मैं जो है अमन की तलाश में मक्कतुल मुकर्रमा आया हूं। तो वह सहाबी कहते हैं कि खुदा के लिए आप मक्के में ही रहे, आप मक्के में ही रहे, आप मक्के से जो है हिजरत ना करें और आप कभी जिंदगी में जो है कूफा की इरादा मत कीजिए कि कूफा में आपके वालिद बुजुर्गवार के साथ भी धोखा किया गया, अगर कूफियों का अगर आपने इत्मीनान कर लिया तो है इमाम इस बात को जान ले कि फिर आपके साथ भी वही होगा जो मौला मुश्किल कुशा के साथ हुआ था। वो सहाबी की बातें सुनते हैं, आपने आपकी राय को कबूल किया और फिर मक्कतुल मुकर्रमा चले गए। ये भी चार शाबान मौसम का वक्त था, सन 60 हिजरी, मुझे वो हदीस करीमा याद आ रही है कि सबसे ज्यादा हदीस के अगर कोई रावी है तो हजरत सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला, आपने रिवायत फरमाई आप हमेशा जो है बाजारों में हो या कहीं पे भी अगर जाते तो लोगों से कहते कि लोगों नौजवानों की हुकूमत और सन 8 हिजरी सन 60 हिजरी से अल्लाह की पनाह चाहो, सन 60 हिजरी से अल्लाह की पनाह मांगो, क्योंकि 60 हिजरी से 40 मेरे आका हुजूर पाक रे सलाम तस्लीम ने इरशाद फरमाया कि 60 हिजरी और नौजवानों की हुकूमत से अल्लाह की पनाह चाहो, ये जुल्म का वक्त होगा, जालिमों का वक्त होगा। और यहां तक की रिवायत में यह बात आई कि सन 60 हिजरी में हजरत सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला ने इस दुनिया से इस दुनिया फानी से जो उस फना उस जहान बाकी की तरफ कुछ फरमा दिया, इस दुनिया फानी से उस जहान बाकी की तरफ आपने कुछ फरमा दिया। अज़ीज़ान मोहतरम यहां तक के जो इमाम अली मुकाम अलैहिस्सलाम शाबान मुअज़्ज़म के महीने में मक्कतुल मुकर्रमा में दाखिल हो गए, उसके बाद जो है शाबान रमजान शव्वाल ज़िलहज ज़िलहज के महीने तक आपने पुरअमन अंदाज में जो है वहां पे जिंदगी गुजारी। वहां के सहाबा जौफ दर जौफ फजर की नमाज में आपसे मुलाकात के लिए जो है रोजाना हाजिर होते और कई सैकड़ों असहाब आपके साथ नमाज के लिए 5 वक्त हाजिर हुआ करते। आप मक्कतुल मुकर्रमा में जिस वक्त दाखिल हो गए अमन और सुकून के साथ जब रहने लगे, अब उसके बाद यजीद को इस बात की इत्तला मिली कि वलीद ने आपको गिरफ्तार नहीं किया, आपको मदीनतुल मुनव्वरा से जाने का मौका दिया और आप वहां से रवाना होकर मक्कतुल मुकर्रमा में पना पजेर है, मक्कतुल मुकर्रमा में आपने अपना खयाम कर लिया है और मक्के के लोग आपके किरमिना हो गए हैं, मक्के के लोग आपको अपना इमाम मानते। इस बात की यजीद मनूर को इत्तला मिली, अब यजीद जलकर भन्नास हो गया, फौरी जो है वलीद को जो है उसने मंजूर कर दिया और उसकी जगह पे जो है सालिम जाबिर को जो है मुकर्रर फरमा दिया। अब यहां जो है आप कूफा में भी जो है इस बात की इत्तला मिली कि कूफा के लोगों को इत्तला मिली कि शाम के हाकिम अमीर मालिया का जो इंसान हो गया, अब कूफा के लोग यह चाहने लगे कि जो है हम इमाम अली मुकाम अलैहि सलाम को अपने पास बुलाएं, आपका साथ दे, आपके साथ हम अपनी तलवारों को म्यानों से जुदा करें, दुश्मन का खिलाफ खेमा करें और आपका साथ देते हुए हम फिर आपके दस्ते बबरकत पर बैठ कर आपको अपना इमाम मानकर आपको अपना
امیر المومنین مان کر آپ کے ساتھ ہم اپنی زندگی گزاریں. مسلسل یہ گفتگو چلنے لگی, مسلسل گفتگو چلنے لگی. تو کوفہ کے سرداروں میں سے ایک سردار نے کہا کہ دیکھو لوگوں, جس طریقے سے تم نے بڑا مشکل کشا سے وعدہ وفا کیا تھا, وعدہ کیا تھا لیکن وفا نہیں کیا, اب اگر تمہارے اندر اتنی جرات ہے کہ تم یزید کے ساتھ, یزید کے مقابل میں ایمان کے ساتھ اگر تم ٹھہر سکتے ہو تو پھر ایمان کے خطوط لکھو, ورنہ تمہاری تم کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ جو امام علی خان کو جو مشکل میں ڈالو کہ وہ اس وقت مکے میں بڑے آرام سے ہیں. لوگوں نے کہا کہ نہیں, ہم اس بات کے اوپر اقرار کرتے ہیں, ہم اس بات کے اوپر ایک ہے کہ ہم امام علی مقام علیہ السلام کا ساتھ دیں گے, ضرور پر ضرور ہم امام علی مقام علیہ السلام کا ساتھ دیں گے. یہ کہہ کر جو ہے لوگوں نے مسلسل خط لکھنا شروع کر دیا کہ لوگوں نے خط میں یہ لکھا کہ اے امام, ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم کو امام کی ضرورت ہے کہ اس وقت روئے زمین پہ آپ سے بڑھ کر کوئی اور معتبر شخصیت نہیں ہے, اور اس وقت روئے زمین پر نواز رسول تنہے تنہا ایک آپ ہی ہے, آپ تشریف لائے, ہماری رہبری کرے, ہم آپ کے اقتدا میں اپنی نماز پڑھنا چاہتے ہیں. لوگوں نے مسلسل خط لکھے, لوگوں نے کہا کہ ہم یزید کی حکومت سے بیزار ہیں, ہم یزید کے اوپر لعنت کرتے ہیں, آپ تشریف لے آئے. صحابہ مسلسل کہنے لگے کہ دیکھیے آپ تشریف نہ لے جائیں, کوفہ والوں کے اوپر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا, آپ تشریف نہ لے جائیں. ادھر صحابہ کا اصرار تھا نہ جانے کے لیے, ادھر کوفہ والوں کے خطوط در خطوط تھے کہ آپ مسلسل تشریف لے آئے, ہم آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں. مسلسل خطوط, اب خطوط کی باری ختم ہو گئی تو وفود کا وقت شروع ہو گیا. وفود ایک کے بعد دیگر لوگ آنے لگے, لوگ آ کے خصمیں کھانے لگے کہ آپ تشریف لے آئے, ہم آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں. کوفہ میں حالت یہ ہے کہ لوگ فجر کی نماز پڑھتے ہیں تو آپ کا انتظار کرتے ہیں, لوگ زہر پڑھتے ہیں تو آپ کی محبت کی باتیں کرتے ہیں, اثر پڑھتے ہیں تو اپنی میانوں سے تلواروں کو جدا کر کے تلواروں کو دیکھتے ہیں, مغرب کی نماز پڑھتے ہیں تو تلواروں کو ہاتھ میں لے کر قسم کھاتے ہیں کہ ہم آپ کا ساتھ دیں گے. عشاء میں جدر جمع ہو کر لوگ دعا کرتے ہیں کہ امام تشریف لے آئے, ہم آپ کی اقتداء کریں گا, ہم آپ کو اپنا امام مانیں گے, ہم آپ کی پیروی کریں گے. اس وقت ظالم جابر جو ظلم و ستم کا پہاڑ توڑ رہا ہے